हेलो दोस्तों, ये हाईवा जो है बहुत ही डेंजर तरह से फंस चुका है और एक साइड का चक्का पूरा उठ गया है एकदम बहुत ही खतरनाक। और जिस तरह देख सकते हैं बहुत ही डेंजर दिख रहा है। जो एक साइड पलटने का बहुत ही ज़्यादा चांस है। इसको बहुत सावधानी से रखा गया है रस्सी से बांध के और बहुत ही अच्छा से जो इसको संभाले हुए हैं। अभी इसके लिए हम लोग पूरा कोशिश करेंगे इसको अच्छा से उठाने के लिए, जो कोई दिक्कत ना हो, किसी तरह का कोई घटना ना घटे, उसी कारण से बहुत ही खतरनाक दिख रहा है। इसके लिए हम लोग उठाने की व्यवस्था हम लोग जेसीबी को कॉल किए। अभी जेसीबी भी आ रहे होंगे रास्ते पे। फ्रेंड्स पीछे साइड देखते हैं, चलते हैं। और ये देखिए पीछे साइड कितना भयानक दिख रहा है, जो बहुत ही खतरनाक से एकदम दो चक्का जो पीछे एकदम पूरा घुस चुका है। नीचे पूरा हवा का जो डाला होता है वो पूरा नीचे सट चुका है एकदम ज़मीन पे। और कितना खतरनाक, बहुत ही खतरनाक दिख रहा है, जिसको इसको उठाने में बहुत ही कठिन होगा। जैसे जेसीबी भी आएंगे तो उसको पहले बहुत ही कठिन लगेगा उठाने में। देख के भी बोलेगा कि इसे एकदम कितना खतरनाक रूप से फंसा हुआ गाड़ी, इसको निकालना कितना भय है। ज़रा सा भी गलती होगा तो इसको पलट भी सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये हम बहुत सावधानी से गाड़ी को उठाएंगे। और ये टैंक जो इसका डीजल फ्यूल का टैंकी होता है वो भी नीचे सट चुका है बहुत ही, उसी से हम लोग को सहारा मिला। और इधर एक बांस का लकड़ी भी लगा रखे हैं जो उसमें कोई ना कुछ हो सके इसीलिए। और इधर आगे वाला चक्का तो पूरा एकदम एक चक्का पूरा उठा हुआ एकदम बहुत ही भयानक रूप से दिख रहा है एकदम गाड़ी को एकदम बहुत ही। इसको अच्छा से हम उठाने वाले हैं सावधानी से एकदम बहुत ही हम लोग। और इस ये जैसे भी कितना लेट कर रहे हैं, देख रहे हैं जैसे भी आने में कितना टाइम लगता है। फ्रेंड ऑलरेडी मेरे जो हम लोगों जेसीबी को बुलाया था वो जेसीबी आ चुके हैं। इससे चलते फटाफट से हम किस तरह से उठाते हैं। आप वीडियो में बने रहिए और देखते हैं, लास्ट तक देखते रहिए किस तरह का किस तरह से हम लोग उठाने की कोशिश करेंगे। और अच्छे से उठाने वाले हैं, इस हाईवा को निकालने वाले हैं बाहर उस खतरनाक डेंजर फंसा हुआ जगह से। चलते आगे, देखते रहिए, मेरे साथ बने रहिए।
very tower. Yeah.